तो आज मैं आपको जो बताऊंगा, एक भैंस को कितनी क्वांटिटी में खिलाना चाहिए राशन। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, जौ, पापे, छिलका, पुराल खिलाना चाहिए, तो कितना कितना खिलाना चाहिए, आओ आगे वीडियो में जाने। ये जो वीडियो मैंने आज बनाई है, ये वीडियो ज़्यादातर उन किसान भाइयों को फ़ायदा देगी जिनके पास ज़्यादा पशु हैं, यानी कि 20 है या 20 से ज़्यादा पशु हैं। अगर कम पशु हैं तो वो चने की चूरी वगैरह जो मैंने आपको बताई है वो खिला सकते हैं, ये भी खिला सकते हैं, ऐसा नहीं है उनके लिए नहीं है। मगर आप जो है ज़्यादा पशु हैं तो ये वाला राशन खिलाएं और आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा। हेलो किसान भाइयों, कैसे? उम्मीद करता हूँ सभी किसान भाई अच्छे से होंगे। तो हम अपनी एक भैंस को कितना खिलाते हैं और कैसे कैसे खिलाते हैं, मैं आपको आज ये बताऊँगा। तो सबसे पहले हमें लेना है एक भैंस के लिए 3.5 किलो पूला, जो धान का होता है पूला, वो ले लिया हमने 3.5 किलो। उसके बाद हमने जो बियर वाली जो जौ होती है वो लेंगे हम एक टाइम की 5 किलो। उसका रेट है ज़्यादा से ज़्यादा 7 रुपये किलो से 10 रुपये किलो तक, ठीक है। और उसमें हम डाल देंगे भैंस के पचने के लिए, अच्छा हाजमा हो उसके लिए हम डाल देंगे चने का छिलका, मात्र 250 ग्राम, ठीक है। उसके बाद हमें लेना है तीसरी चीज़, उसमें डालेंगे हम टोस, यानी कि पापे या बिस्किट या रस, जहाँ जो बोलते हो उसके वे नाम होते हैं, ठीक है। 1 किलो डालेंगे मात्र, तो ये हमारा 6.25 किलो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम उसको पानी में भिगो के एक बाल्टी में करके, या अगर भैंस की क्वांटिटी ज़्यादा है तो उसी के हिसाब से उसको गुना कर ले, क्वांटिटी बढ़ा के उसकी ड्राम में फुला लें, या जैसे कि होदी बनी हुई होती है किसान भाइयों के पास, उसमें फुला लें, तो उसके हिसाब से एक एक भैंस को डाल दें, ठीक। उसमें हमें कैसे कैसे और क्या क्या करना है, उसमें हमें किस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा। अब हमने डाल दिया 3.5 किलो पुराल और 6 किलो 6.25 किलो डाल दिया हमने उसमें राशन। अब अगर हमारी भैंस उसको छोड़ रही है तो उसमें हमें क्या चीज़ घटानी पड़ेगी, सिर्फ हमें घटानी है उसमें आधा किलो पुराल, 3 किलो कर दो। अगर वो भैंस ने खा लिया तो उसको कर दो 4 किलो, ठीक है। ये आपको कैसे पता चलेगा घटा रही, ये खानी पा रही या ज़्यादा खा रही है, भूखी रह रही है? आप जब उसको सानी करके हट जाए, उसके आधे घंटे आप जाके देखो अखोर में, अगर भैंस की अखोर बिल्कुल सफा है तो इसका मतलब ये है कि उसने जो है भूखी है, वो उसको अभी और खुराक चाहिए, यानी कि उसको कम मिला है राशन, तो उसको थोड़ा सा बढ़ा दो। तो उसमें सिर्फ आपको क्या बढ़ाना, जो नहीं बढ़ाना, कुछ नहीं बढ़ाना, सिर्फ आपको बढ़ाना है पूला, धान वाला पूला आपको बढ़ाना है आधा किलो बढ़ा दिया। अगर उसने थोड़ा मोड़ा बचा दिया तो फिर हम उसके लिए रखते हैं थोड़ा सा चोकर, यानी कि हम पूरे दिन में एक भैंस को आधा किलो चोकर लगा देते हैं। चोकर जो गेहूं वाली आटे में से निकलती है, भूसी भी बोल देते हैं, चोकर लगा देते हैं आधे किलो, पूरे दिन में हम लगा ही देते हैं थोड़ा बहुत कहीं। उससे क्या बेनिफिट होता है, उससे एक तो भैंस सारी अखोर को सफा कर देती है, कीड़े नहीं पड़ते, अखोर में स्मेल नहीं आती, इससे ये बेनिफिट होता है। सुबह का राशन सुबह खा लिया, शाम का राशन शाम खा लिया। ऐसा ही जैसा कि हमने ये बताया है आपको, ये आपको करना पड़ेगा, ऐसा ही शाम को करना पड़ेगा आपको। यही 4 किलो या 3.5 किलो आपने पुराल लिया, उसके बाद 5 किलो जौ ली बियर वाली, ठीक है। उसमें जो छिलका डाल दिया 250 ग्राम और पापे डाल दिया 1 किलो, ठीक है। ये डाल के आपको भैंस को खिला दिया। इसमें आपकी बेनिफिट क्या होगा, अगर आप ये है कि बिना तोले बिना झोले ऐसे ही अंदाजे से डाल दिया, इसमें ये होगा भैंस बचा देगी, और भैंस जब बचा देगी तो बहुत से किसान भाइयों के पास जो है खुद तो करते नहीं है, लेबर होती है, और लेबर क्या करती है, उसी जो बचा हुआ है उसी के ऊपर डाल देती है, फिर वो बच गया फिर उसी के ऊपर, तो 2 टाइम 4 टाइम 6 टाइम उसमें सड़ जाती है, कीड़े पड़ जाते हैं। इससे भैंस बीमार भी होती है, और ये भी नहीं पता चलता कि भैंस हमारी बीमार क्यों हुई। किसान भाई तो खिलाने को पूरा दे रहा है उसको, मगर ये उसको पता नहीं चल रहा कि भैंस दूध भी कम देती है। इसीलिए मैं आपको ये एक जानकारी और दे दूं, महत्व आपको, जब जिस टाइम आप भैंस को न्यार करवाओ, तो आपकी चाहे लेबर कर रही हो या कोई भी कर रहा हो, आप एक दफ़े जाके अखोर में देखो, अखोर सफ़ा होनी चाहिए, और अगर सफ़ा नहीं है तो उसको सफ़ा करवाओ। और ये भी बात बताओ लेबर वालों से, आप इतना डाल क्यों रहे हो, क्योंकि वो तो पैसों का ही जो है, वो तो पैसों का ही है ना, जो आपका बच रहा है
अगर आप वही 2 टाइम में खिलाओगे ताज़ा का ताज़ा, आपकी दूध भी बढ़ेगी, भैंस भी बढ़ेगी, भैंस अच्छा भी रहेगा, दूध ज़्यादा देगी, फैट ज़्यादा बढ़ेगा, आपका खर्चा कम आएगा। तो इसकी ये छोटी छोटी बात आपको जो है ध्यान में रखनी पड़ेगी और इससे आपका डेयरी फार्म सक्सेस हो जाएगा। ठीक है, हमारी जो वीडियो में हमने जानकारी दी किसान भाइयों कैसी लगी कमेंट जरूर करें और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को अल मुदस्सिर डेयरी फार्म 009 को सब्सक्राइब करें। ओके, थैंक यू।